तो चलो आज स्लाइम बनाते हैं। सबसे पहले कोई भी सा 1 रुपये का शैम्पू दे देना। मैं ये वाला ले रही हूँ, तो जल्दी से इसके अंदर डाल। तो गाइस मैंने इसमें शैम्पू डाल दिया। अब इसमें पानी डालते हैं गाइस, एकदम थोड़ा सा डालना है। अब इसमें ग्लू डालते हैं, अभी इसे मिक्स करते हैं। तो गाइस मैंने इसे मिक्स कर लिया। अब इसमें बोरोलीन डालते हैं। मेरे पास 10 वाला ये अवेलेबल था तो मैंने ये यूज़ कर लिया। तो इसमें से अभी थोड़ा सा इसमें डालना है। तो गाइस मैंने कैसे तैसे करके बोरोलीन निकाल लिया। अभी इसे मिक्स करते हैं। तो गाइस इसे लगातार मिक्स करते रहना। तो मैं आपके साथ 5 मिनट बाद मिलती हूँ। तो गाइस मैंने इसे फ्रीजर में रख दिया। अब थोड़ी देर बाद मिलते हैं। तो गाइस स्लाइम तो बन नहीं रही, इसलिए हम एक्टिवेटर बना रहे हैं। तो इसमें मैंने सॉल्ट और पानी का मिक्सचर डाला है। अब मैं इसमें डिटर्जेंट पाउडर डालूँ, मतलब कि सरफ। तो मैं डाल देती हूँ पूरा। अब इसे मिक्स करते हैं। तो गाइस अभी इसे मिक्स करके मिलती हूँ। तो गाइस अभी हम इसमें इसे डाल के देखते हैं। तो गाइस ये देखिए बन गया। अब मैं अच्छे से करके दिखाती हूँ। गाइस ये देखिए, अच्छा ना, लाइक शेयर